हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आई होप आप सभी ठीक हो गए। देखिए, ये मेरे पास एक इंटेक्स का होम थिएटर आया है जो कि स्टैंड बाई हो रहा है, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। देखिए, अब हम इसका मैन पावर देता हूँ इसको। देखिए, मैंने इसका मैन पावर देकर स्विच ऑन कर दिया है। देखिए, अब हम इसे यहाँ से स्टैंड बाई करते हैं। मैंने स्टैंड बाई प्रेस किया, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं है। अब हम इसको ओपन करके देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और ये किसी वजह से स्टैंड बाई नहीं हो रहा है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखना, आपकी समझ तभी आएगी।
फ्रेंड्स पूरा वीडियो देखना तभी आपको समझ में आएगा। जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स मेंबर जो न्यू है इसमें, वो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। आपको ये टाइट खींचनी होगी जिससे कि हीट सिंक से बिल्कुल चिपक जाए। फ्रेंड्स ये आईसी आपको बिल्कुल टाइट खींचनी होगी जिससे कि ये गर्म हो तो हीट सिंक से ठंडी होती रहे तुरंत के तुरंत। आईसी की क्या बिल्कुल बदलनी होगी फ्रेंड्स। आईसी बदलने के बाद देखते हैं इसमें क्या प्रोग्रेस आता है। देखिए फ्रेंड्स इसकी आईसी बदल चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अब इसकी आईसी बदल गई है। अब हम इसे चला के देखेंगे तो बुरे से साफ कर लेंगे पहले, जिससे कि कोई शोल्डर भिड़ा हुआ ना हो उनकी पिनों से। इस तरीके से आईसी डाल लिया। अब हम इसे स्टैंड बाई करके देखते हैं। अब हम स्टैंड बाई करेंगे। सबसे पहले हमें ऑडियो चेक करनी होगी इसकी आईसी डलने के बाद ऑडियो बनी है नहीं बनी। देखो फ्रेंड्स अब ये स्टार्ट हो गया है। इसका वूफर बज रहा है। फ्रेंड्स अब हमारा होम थिएटर चालू हो गया है। देखिए अब हम इसे एफएम पे लगा कर देखते हैं। देखिए अब इसमें से आवाज़ आ चुकी है। अगर जब वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि हमारी वीडियो आप तक जल्द से जल्दी पहुँचे। नेक्स्ट